असी सिर्फ पाकिस्तान दे शनाख्ती कार्ड दे मुसलमान हाँ। अगर साडे अंदर दा किरदार बहना उठना वेखिया जाए ना ते असी वाकईतन अपनी तनहाई अंदर ही सोचन बह जाइए ते घंटे की अद्धे घंटे की पंजा मिनटा जो नतीजा निकल आना कि यार शायद मैं मुसलमान है भी या नहीं। जिन्हें चौंकां दे अंदर चुराया दे अंदर नमाजां जाया कर दितियां कलपां दे अंदर नमाजां जाया कर दितियां यारी दोस्ती दे अंदर नमाजां जाया कर दितियां लोगो ओ बंदा मुत्तकी नहीं बंदा बेईमान जे ओ झूठ बोलदा है कि मैं अल्लाह तों डरना वा ओदे दिल विच अल्लाह दा डर है ही कोई नहीं। अगर कोई तेरा हमसाया रिश्तेदार घर दे अंदर कोई गुनाह करे तू परेशान हो जाए तेरा जवान बेटा बेनमाजी होए तेरे मत्थे ते परेशानी दे अलामत होन अपने बेटे नूं आने पुत्रा अज दिहाड़ी नहीं कमा के ले आया मैं बड़ा परेशान हाँ कदी ये भी क्या कर पुत्रा अगर तू नमाज नहीं पढ़ी कुरान नहीं पढ़िया तेरी उम्र कितनी हो गई है अगर कुरान नहीं पढ़ेगा नमाज नहीं पढ़ेगा इस बाप दे कलेजे ते आरियां चलनगी। तरबियत करो। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار
رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين قال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت شئت ہر قسم دی حمداں ثنا بڑائیاں کبریائیاں بادشاہیاں شہنشاہیاں یکجائیاں جتنے بھی تعریفاتی صفاتی کمالات نے جمالات نے سب دے سب اللہ وحدہ لا شریک دی ذات اقدس دے واسطے جڑا کل کائنات دا خالق مالک رازق داتا مشکل کشا اور حاجت روا ہے مختصر جامع حمد و ثنا تو بعد ریت دے ذرات نالوں بھی زیادہ پانی دے قطرات نالوں بھی زیادہ ذہن دے تصورات نالوں بھی زیادہ انگنت لا تعداد بے حد و حساب درود و سلام آقا دو جہاں امام الانبیاء امام الحرمین سید الثقلین امام المذنفین امام الشافعین امام المجاہدین امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرہ و امامنا فی الجنہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے حضرات گرامی قدر انسان دے اتے اللہ تعالی دی بڑی رحمت اور برکت تو بعد احسانات نے بے شمار انعامات نے جدے وچ سب تو بڑا خزانہ انعام دولت تقوی ہے اللہ دا ڈر ہے اللہ دا خوف ہے اج دی ملاقات دا سبق بھی کوئی نوٹ کر کے لے جانا ابتدائی خطبے دے اندر قبولیت دی کڑی دعا کرو میرے سمیت جتنے بھی بیمار نے اللہ سب نو شفا عطا فرمائے بڑی محنت دے نال ایک موضوع تیار کر کے تواڈی خدمت دے اندر پیش ہونے ہیں اور بڑی معذرت دے نال کئی میرے ویر گھٹنے پکڑ کے اپنی نیند پوری کر کے جو ایتھے بیان ہوندا ہے ایتھے چاڑ کے تے گھر چلے جاندے نے انہاں دا آنا نہ آنا ایک برابر
तवज्जो मेरे गल करो, खतीब दे तखय्युल दे नाल चलिया करो, तसव्वुर दी दुनिया ते जाके जो जो बयान हुंदा है अपनी अखां दे सामने नक्शा रखिया करो। असी इस जुम्मे दे दौरान सब तो पहले मैं फिर असी सारे ही अपनी इस्लाह दे मकसद वास्ते जमा होए, भुलिया सबक याद करवाना। यह नहीं कि तुहानू पता नहीं, हर मसले का अलहमदुल्ला पता है, लेकिन सबक याद दहानी वास्ते ताकि बंदा रिफ्रैश हो जाए, सबक दोबारा तरोताजा हो जाए, इंसान की जिंदगी दे अंदर आमाल दे अंदर तेजी आ जाए। तवज्जो मेरे वाल करना, तकवा किनू कहा गया? तकवा अल्लाह दे डर नू कहा गया। जेड़ा बंदा गुनाह दा इरतिकाब कर दे, गुनाह सामने मुयस्सर है, अल्लाह दी जात तो इलावा कोई नहीं रोकन वाला, कोई नहीं वेखन वाला, इसके बावजूद इंसान गुनाह छड़ दे ते अल्फाज की बयान करे, इन्नी अखाफुल्लाह या इत्तकिल्लाह, मेरे दिल चो अल्लाह दा डर है, अल्लाह दा खौफ है, इदी वजह नाल गुनाह छड़ दिंदा है, एदा नाम तकवा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बेशुमार मुकामात ईमान वालियां नूं मुखातब कीता, तकवे दा दरस दित्ता कि लोगो अल्लाह कोलो डर जाओ। और एक गल और नोट करो, ये तकवा कोई मत्थे ते नहीं लिखिया हुंदा या हजरत मौलाना तकवा साहब नहीं हुंदा, कोई जानी नूं पुछो कहिंदा मैं भी अल्लाह को डर, शराबी नूं पुछो कहिंदा मैं भी डरना, सूद खान वाले नूं पुछो आंदा मैं भी डर। तकवा की है? अल्लाह को डरदा फिर सूद खांदा, अल्लाह को डरदा फिर शराब पींदा, अल्लाह को डरदा फिर जिना करदा, इनू तकवा है। तकवा इहदा नाम है मेरे वीर मेरे भाई के हर गुनाह या हर काम करन तो पहले वो सोचे कि मैं कयामत आन वाली है, अल्लाह दे दरबार च जाना है, पेश होना है, सवाल कीता जाना है, ते मैं रब दे सामने केड़ा जवाब दियांगा, इहदा नाम तकवा। और माज़ अल्लाह, अल्लाह ताला कोल डरन दा मकसद एक ही है ना कि मैं उदा खाता है, उदा दिता पहने है, हंडाया है, ते हुन जेड़ा उन्हें मेनु काम किया हो ते मैं कीता ही नहीं, मैं उदे सामने किस तरह पेश हूं, की जवाब देंगा, इदा नाम तकवा। ते अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद दी चंद आयतां पढ़ा और गल समझाने की कोशिश करा, तवज्जो करिया जा। अल्लाह फरमांदे ने मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमा दियो। अल्लाह जी केड़ा ऐलान है? सूरतुल बकरा है आयत नंबर 278 दे अंदर अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्ला, ईमान वालो अल्लाह को डर जाओ, वज़रू मा बाकिया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन, अगर वाकई तुसी मोमन हो फिर सूद नहीं खाना, सूद वाली बीमारी एदे तुम बच के रहना है। पता चले सूद खान वाला बंदा मुत्तकी नहीं जे हो सकता, सूद खान वाले बंदे अंदर तकवा नहीं जे हो सकता, अल्लाह दा डर है, ओदी शर्त की है कि लोगो सूद दा माल छड़ना पवेगा, लोगो ऐलाने जंगे
मेरे रब दे नाल अगर मेरे रब दी मदद ना होए ना असी किसे काफर नाल भी जंग नहीं जे जित सकदे ते जिन्ने रब नाल ही जंग ला लई दसो ओदी दुनिया किंज दी ओदी आखरत किंज दी होएगी लोगो या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्ला वज़रुमा बकिया मिन रिबा किसी ने आके ना मुफस्सिर कुरान हसन बसरी रहिमाउल्लाह कोलो पुछया ए तकवा किनू के आ जांदे इन्हां ने दो निशानियां दसियां दो निशानियां हजरत जी तवज्जो पूरी मेरे वल चाहीदी है अज दे जुमे दियां गल्लां तेरी जिंदगी नूं बदल के रख देण गियां जिथे अंदर तकवा नहीं ओदी जिंदगी जानवरां तरह जिंदगी है ओदी जिंदगी बेमकसदी है पुछन वाले ने पुछया तकवा किनू के आ जांदा है हजरत हसन बसरी रहिमाउल्लाह आंदे ने जे वेखना है बंदा मुत्तकी है अल्लाह ने जेड़े फराइज दसे ने उन्हां फर्जा नू नहीं छड़दा होएगा लोगो पता चलिया नमाज फर्ज है बेनमाजी मुत्तकी नहीं जे हो सकदा जिन्हें चौंकां दे अंदर चुरायां दे अंदर नमाजां जाया कर दितियां कलपां दे अंदर नमाजां जाया कर दितियां यारी दोस्ती दे अंदर नमाजां जाया कर दितियां लोगो ओ बंदा मुत्तकी नहीं बंदा बेईमान जे ओ झूठ बोलदा है कि मैं अल्लाह तों डरना वा ओदे दिल विच अल्लाह दा डर है ही कोई नहीं इस करके हर फर्ज जेड़ा रमजान दे रोजे नहीं रखदा बंदा मुत्तकी नहीं जे बंदा बेईमान जे लोगो जेड़ा ज़कात अदा नहीं करदा बंदा बेईमान जे बंदा मुत्तकी नहीं जे दूसरी निशानी दसीए हराम कम तू बचदा है ते हराम लुकमियां तू बचदा है मैनू सहीहुल बुखारी दी हदीस याद आई और भी बेशुमार हदीस मौजूद ने मेरे सोने पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो चार चीजा नू अल्लाह ने हराम कर दिता है चार चीजा नू अल्लाह ने मुसलमान ईमान वाले बंदे ते अल्लाह ने नजायज कर दितियां ने हराम कर दितियां ने जिन्हें इन्हां चारा चीजा नू अपने पल्ले बन लिया वो मुत्तकी होएगा जिन्हां ने लापरवाहियां कीतियां सोने नबी दी सोनी जुबान तो निकल आया ना ए बंदा भावे नमाजी होएगा पर मुत्तकी नहीं जो हो सकदा मेरे नबी ने फरमाया एक रेशम दा लिबास ए ईमान वाले ओ तुहाडे ते अल्लाह ने हराम कर दिता है हजरत जी जरा गौर करे आजे अपनियां शादियां ते अपनियां मंगणियां ते अपनियां मेदियां ते अपने त्योहारां ते अपने लिबास किंज दे बनांदे हो ना शेरवानियां पाने आ असी रेशमी शेरवानी लभ के मार्केट विचों लै के आने आ हजरत जी रेशमी लिबास रेशम दा कपड़ा मेरे नबी ने फरमाया ये मर्द नहीं जे पा सकदा दूसरी बात जिना करन वाला बंदा मुत्तकी नहीं जे ए जिना मेरी उम्मत ते अल्लाह ने हराम कर दिता नाले या अय्युहल्लज़ीना आमनु ए ईमान वालियो इत्तकुल्ला अल्लाह कोलो डर जाओ ना मुत्तकी हो सकदा है ना ईमान वाला हो सकदा है बंदा बेईमान है बंदा पलीत है बंदा गलीज है इस जनानु भी मेरे रब ने हराम कर दिता है और तीसरी चीज हजरत जी कल बड़ी कौड़ी है पर मैं सहीहुल बुखारी पढ़दा पिया मैं नबी सोने दी सच्ची ते सुची जुबान तो निकलन वाले जुमले पढ़न लगा जे मेरे नबी ने फरमाया मुसीकी
اے اللہ نے حرام کر دیتی ہے نا. حضرت جی صحیح البخاری دی حدیث جدو حرام ہے پھر میتی کی پھر تہوار کی پھر بٹے کی ہر مقام تے ہر مجلس اندر ہر محفل اندر موسیقی حرام کر دیتی ہے. حضرت جی ایسے بندے موجود نے نا تواڈے مجمے دے اندر جنہ نے واقعی اس حدیث نو پلے بنیا. مینو ایک بندہ آمد ہے یار بھائی احسان صاحب تواڈی مسجد دے صدر نے کوئی محلے دے اندر پنڈ دے اندر میتی ہووے کوئی مسئلہ ہووے اے جناب کوئی بھی موسیقی نہیں جے وجن دیندے. میں کہا ویر گل سن جے تے آپ کر دے نے تینو روک دے نے پھر تیرا قلعہ بندا ہے. آندا یار گل دساں انہاں دے ویاہ وی اسی ویکھے نے اسی سارے تہوار ویکھے نے اللہ دی رحمت واقعی مواہد نے نا انہاں نے اپنی شادیاں سنت دے مطابق کیتیاں. لوگو رب کعبہ دی قسم اے الفاظ سنے اور بھی اپنے نمازیاں دے بارے الفاظ دسے گئے نے دل باغ باغ ہویا ہے. لوگو حدیثاں تے ہر جمعے سننے ہیں آیتاں ہر جمعے سننے ہیں گل جا کے عمل تے مک دیے نا. اللہ دے نبی نے فرمایا موسیقی حرام ہے. جیڑا بندہ موسیقی گانے بجانے مجلس دے اندر صرف شریک بھی ہو جاندا ہے نا فرمایا المرء مع من احبا قیامت دا دن ہوئے گا اس بندے دا حشر بھی او دے نال ہوئے گا. جیڑی مجلس دے اندر اے بیٹھا ہوئے گا اس پوری مجلس تے رب دیاں لعنتاں دے موسیقی والی مجلس تے بارے میرے نبی دی سچی زبان کے حرام ہے. لوگو چوتھی چیز میرے نبی نے فرمایا اے شراب پین والا شراب لیاون والا شراب بیچن والا شراب خریدن والا شراب گلاس وچ پان والا شراب جیدے گھر بہ کے پیتی جائے او گھر دا مالک اے سارے دے سارے اسے حال وچ چلے گئے کہ توبہ نہیں کیتی. اللہ دے نبی دی سچی زبان ہے نا اے بندہ پکا پکا جہنمی بن جائے گا. حضرت جی حدیثاں تے عمل کنے کرنا ہے اے صرف ٹکنیاں تو شلوار اونچی کر کے مسجد چوں وڑ کے اسی آنے کے اسی جنت لے لئی جنت دے مالک بن گئے. تواڈے تقوی دا پتہ ادوں لگنا ہے میرے تقوی دا پتہ ادوں لگنا ہے جدو میرے شادی دے تہوار آنے نے ممبر تے کھڑے ہو کے گل کرنی سوکھی ہے ایتھے بہ کے گل سننی سوکھی ہے. جدو مہدی آئے گی شادی آئے گی تہوار آئے گا منگنی آئے گی پتہ ادو چلے گا کہ میرے اندر تقوی ہے یا نہیں ہے. متقی دا نام ہے. مینو یاد آئے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ شگرد کٹے ہو کے آ گیا استاد محترم کو سانو ہی تاگا تو گس کھا دیو کو ولایت بخش دیو. فرمان لگے تہاڈا کل نو امتحان ہوئے گا ہر بچہ کبوتر لے کے پریشان ہو گیا نہ کاپی نہ پینسل سیدھے کبوتر ایک انج دا امتحان کبوتر لے کے. فرمایا اس جگہ تے جا کے کبوتر نو ذبح کرو جتھے تانوں کوئی نہیں ویکھدا. ایک دو مادڑ جے میرے ارگے انہوں نے سجے کھبے ویکھیا کوئی نہیں ویکھدا بسم اللہ اللہ اکبر چھری پھیر دی. تقریباً سارے ذبح کر کے لے کے آئے ایک زندہ ہی پھڑی لیا تے استاد جی دے سامنے آ کے سارے ہی کھڑے ہو گئے. فرمایا تسی کتھے کتھے کیتا ہے. فرمایا جتھے کوئی نہیں سی ویکھدا. فرمایا تم کیوں نہیں کر کے لے آیا. اندر عین اللہ ایسی جگہ دنیا تے مینو لبھی نہیں جتھے میرا عرش والا رب نہیں سی ویکھدا. اے گل سمجھ آ گئی نا پھر بندہ گناہ دی جرت نہیں جے کرتا پھر آرام پاسے نہیں جائے گا پھر وہ دیاں شادیاں پاک
ਉਹਦੀ ਖਲਫਤ ਪਾਕ, ਉਹਦੀ ਬਰਾਦਰੀ ਪਾਕ, ਉਹਦਾ ਅੰਦਰ ਪਾਕ, ਉਹਦਾ ਬਾਹਰ ਪਾਕ। ਫਿਰ ਯਾ ਅਯੂਹ ਅਲਦੀਨ ਆਮਨੂ ਤਕੁੱਲਾ ਦਾ ਮਿਸਦਾਕ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਲੋਕੋ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝੋ। ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸ਼ਨਾਖਤੀ ਕਾਰਡ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ, ਬਹਿਣਾ ਉੱਠਣਾ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏ ਨਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਵਾਕਿਆਤਨ ਆਪਣੀ ਤਨਹਾਈ ਅੰਦਰ ਹੀ ਸੋਚਣ ਬਹਿ ਜਾਈਏ ਤੇ ਘੰਟੇ ਕੀ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਕੀ ਪੰਜਾਂ ਮਿੰਟਾਂ ਚ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲ ਆਉਣਾ ਕਿ ਯਾਰ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਵੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਕਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆਏ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਉਮਰ, ਕਹਿ ਦਿਓ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ, ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਘੰਟੇ ਦਾ, ਦੋ ਘੰਟਿਆਂ ਦਾ, ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਦਾ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਗਿਰਬਾਨ ਫੜਿਆ ਤੇ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ। ਕਿੰਨੇ ਸੈਕਿੰਡ ਦੀ? ਅੱਜ ਦੇ ਜੁਮੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਲੱਭ ਜੇ ਨਾ ਸਹੀ, ਸਮਝੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਗਈ। ਅਗਰ ਸਿੱਖਣ ਦੇ ਮੂਡ 'ਚ ਆਏ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ? ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਅਬਦੁੱਲਾ, ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਅਯਾਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਸਮਝੀ, ਇੰਜ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਸਰ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਮੁਸਾਫਰ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਜੇ ਖੜਾ ਹੈ, ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਘੜੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਲੋਕੋ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਦੀ ਬਾਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਉਮਰ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਗਈ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਫੌਰਨ ਕਾਗਜ਼ ਪੈਨਸਲ ਕੱਢਿਆ, ਆਪਣੀ ਵਸੀਅਤ ਨਾਮਾ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ, ਵਸੀਅਤ ਨਾਮਾ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਤੇ ਜਨਾਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸੁਬਹ ਹੋਈਏ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਸੋਚਿਆ ਹੋਏ, ਇਹ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਹੋਈਏ, ਮੈਂ ਸੁਬਹ ਦਾ ਸੋਚਿਆ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚ ਕੱਢੀ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਸੁਬਹ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਸੋਈ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੁਬਹ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਸੋਈ। ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬੁਲਾਵਾ ਆ ਜਾਏ, ਇਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਰਵਾਨਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਮਸਜਿਦ ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਦੱਸੋ ਕਿਸ ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵਸੀਅਤ ਨਾਮਾ ਲਿਖ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਮੇਰੇ ਸਮੇਤ? ਅਗਰ ਕੋਈ ਵਸੀਅਤ ਨਾਮਾ ਬਹਿ ਜੇ ਨਾ ਘਰ ਲਿਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੀਵੀ ਕਹੇਗੀ ਮਰਨ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ, ਤੇਰੀ ਲੰਬੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਏ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਮਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਲੋਕੋ ਗੱਲ ਸਮਝੋ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਏ ਆ ਜੀਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਚੰਗੀ ਮੌਤ ਮਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ। ਜਿਹਨੇ ਚੰਗੀ ਮੌਤ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੀਤੀ, ਉਹਦਾ ਜੀਣਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ। ਜਾਨਵਰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ, ਉਹ ਜੀਣ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਆ ਕੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹੀ ਸ਼ਡਿਊਲ ਫੜਿਆ ਕਿ ਸੁਬਹਾ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀ ਤੇ ਕੰਮ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਇਆ ਬਿਸਤਰ ਤੇ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ ਮਾਤੜਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਨਵਰਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਿਦਮਤ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਪਾਲ ਲਏ, ਤੋ ਸਮਝਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲਿਆ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਅੱਛੀ ਮੌਤ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ। ਅਸੀਂ ਮੌਤ ਅੱਛੀ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵਾਸਤੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਉਮਰ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਵਸੀਅਤ ਨਾਮਾ ਲਿਖ ਕੇ ਜੇਬ ਚ ਪਾਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁਬਹ ਜੋ ਜੋ ਮਾਮਲਾਤ ਹੁੰਦੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਸੌਂ, ਮਾਮਲਾਤ ਕਲੀਅਰ ਕਰਕੇ ਸੌਂਦੇ। ਆਓ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਹੈ, ਸੂਰ ਆਲ ਇਮਰਾਨ ਹੈ, ਆਇਤ ਨੰਬਰ 102 ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅਯੂਹੱਲਦੀਨਾ ਆਮਨੂ ਤਕੁੱਲਾ ਹੱਕ ਤੁਕਾਤੀ ਵਲਾ ਤਮੂਤੁਨ ਇਲਾ ਵਅੰਤੁਮ ਮੁਸਲਿਮੂਨ। ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਿਆ ਜੇ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲਿਓ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਜਾਓ, ਇੰਜ ਡਰੋ ਜਿਵੇਂ ਡਰਮ ਦਾ ਹੱਕ ਏ। ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਕਿਤੇ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਖਲਫਤ ਹੀ ਪਾਕ ਹੋ ਜਾਏ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਮ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਲਾ ਤਮੂਤੁਨਾ ਇਲਾ ਵਅੰਤੁਮ ਮੁਸਲਿਮੂਨ, ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ
इस हालत विच तेनू मौत आवे तू मुत्तबी ना होवे फरमा बरदार ना होवे मुसलमान ही ना रवे ईमान ही ना रवे तकवाई ना रवे मौत दियां तैयारियां कर मौत दी तैयारी वास्ते ईमान जरूरी है तकवा जरूरी है अमले साले जरूरी है लोगो ये कोई गल सी सियापा नू समझ आई सियापा ने अपनियां जानां वार दित्तियां सियापा ने माल कुर्बान कर दिते सियापा ने जवानियां कुर्बान कर दित्तियां सियापा दियां सुबह शाम इसे अंदर सन फजलम मिन अल्लाह व रिजवाना उन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह दा फजल तलाश कीता है उन्होंने मन चली नहीं की हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन लोगो इस मुत्तकी दियां तीन निशानियां बयान कर देने फरमाया मुत्तकी बंदे दियां तीन निशानियां ने पहली निशानी रसूल उदा हर कम अल्लाह ते उदे रसूल दे मुत्तबी हो जांदा हर कम अल्लाह ते उदे रसूल दे ताबे करदा है इत्तिबा दे अंदर सारी जिंदगी गुजार देंदा है ना पहली निशानी है वह बंदा मुत्तकी है दूसरी निशानी फज़कुरूनी अज़कुरकुम अल्लाह फरमांदे ने मैनू याद रख मैं तेनू याद रखांगा मेरा जिक्र कर तन्हाई दे अंदर मस्जिद दे अंदर मेरा जिक्र कर घर दे अंदर दुकान दे उत्ते मेरा जिक्र कर रस्ते दे अंदर बाजार दे चौंक अंदर अल्लाह फरमांदे ने मैं तेरा जिक्र करांगा अरशे परिंदे मैं तेरा जिक्र करांगा अपने फरिश्तियां दे अंदर पता चलिया दूसरी निशानी एवे जिहड़ा बंदा हर वेले अपनी जुबान तो गालां दी बजाए गंदियां चुगतां दी बजाए अपनी जुबान तो जिक्र जारी करदा है ना ओह कोई बंदा मुत्तकी है जिहदी जुबान फहश बोलदी है जिहदी जुबान गंदियां चुगतां ते लग चुकी है जिहदी जुबान झूठ ते लग चुकी है जिहदी जुबान चुगली ते गीबत ते लग चुकी है जिहदी जुबान तानो तशनी ते लग चुकी है जिहदी जुबान अगले बंदे नू जलील करन ते लग गई है ना ओह बंदा मुत्तकी नहीं जे हो सकदा तकवे दी दूसरी निशानी इस हदीस दे अंदर हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रावी ने फरमाया जिहड़ा बंदा कसरत नाल जिक्र करदा है फज़कुरूनी अज़कुरकुम अल्लाह नू याद करदा है अल्लाह फिर ओहदे तज़किरे करदा है तीसरी निशानी फरमाया जिहड़ा बंदा ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम हर हाल विच अल्लाह दा शुक्र अदा करदा है अल्लाह दे किले नहीं करदा अल्लाह दियां शिकायतां नहीं लांदा हालात माड़े आ गए गुरबत आ गई बीमारी आ गई ए बंदा वाह वेला नहीं करदा लोगो तुसी ते जानदे होवोगे कई दफा बंदे ते बीमारी आई कुफरिया अल्फाज बोल जांदे जे आंदे दे नालों ते मौत ही चंगी है ए बीमारी वास्ते बीमारियां वास्ते अल्लाह नू सिर्फ मेरा ही घर लब्बा सी हाय माज़ अल्लाह लोगो ए बीमारी तुहानू समझ आ जाए ना अल्लाह दी कितनी बड़ी नेमत है अगर मेरे नबी ने मना ना कीता हुंदा तुसी दुआवां मंग मंग के बीमारियां मंग दे बीमारी नेमत जे एदे नाल ईमान वाला बंदा होना जरूरी है मुत्तकी वास्ते नेमत है उन्हें बीमारी ते सबर कीता है हर हाल विच रब दा शुक्र अदा कीता है मेरे नबी ने फरमाया ऐसे साबर बंदे वास्ते अल्लाह ने जन्नत दी बशारत दे दीती दुनिया ते और मुसलमानों तुहाडे वास्ते खुशकिस्मती पता की जे तुहानू एक कंडा भी चुभ गया गलती की दी है मेरी मैं कंडे चुक रहा मेनू कंडा भी चुभ गया ना ईमान होवे मुत्तकी होवे फरमाया इस कंडे दा अल्लाह इन्ना मुल पाएगा अल्लाह तेरे नामाए अमाल जेड़ा काला कीता है ना गुनाह कर करके अल्लाह उन्हों सारे नू मटा के तेरी जिंदगी दे गुनाह माफ कर ए बुखार इनू बुरा ना क्या करो
बीमारी ते अल्लाह दे गिले शिकवे ना करया करो। जदों बीमार हो जाओ ना हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बीमारी नूं याद करया करो। आख्या करो यार उहदे नालों ज्यादा बीमार ते नहीं सी ना मैं, ते की मंगया उन्होंने, अन्नी मसनी यज़ुरु वा अंता रहमुर राहिमीन। अपने रब नाल तार मिलाइए, ओनू आख्या रब्बा बीमारी भी तेरे वल्लों है, सिफावां वाले डिपू भी तेरे कोल ने। अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिक बिही शैया। अल्लाह जो सेहतमंद सी उदों भी शिरक नहीं किया। अल्लाह जज़माइश बीमारी है, अल्लाह अज भी शिरक नहीं करांगा। अल्लाह मरदे दम तक शिरक नहीं करांगा। रब्बा सिफावां दे दे। अल्लाह ताला तेरे गुनाह भी झाड़नगे, अल्लाह तेनू गुनावां तो पाक भी करनगे, अल्लाह तेनू शिफावां भी अता फरमा देणगे। हुण दुआ करन लगा जी आमीन के आ जा। अल्लाह जितने भी बीमार ने घरां दे अंदर हस्पतालां दे अंदर, अल्लाह सबना नू सेहत वाली ईमान वाली जिंदगी अता फरमा। अल्लाह जिस्मानी बीमारियां थोड़िया ने, अल्लाह रूहानी बीमारियां ज्यादा ने। अल्लाह दिल नू जंग लग गया, पलीत हो गया दिल। अल्लाह ए जड़ा सोशल मीडिया है, अल्लाह लोकां दे सामने ते मैं तफसीर खोलना, अल्लाह हदीसां पढ़ना, अल्लाह तन्हाई च मैं जानना तू जानना, रब्बा कितना को गलीज आला मेरे कोल मौजूद है। अल्लाह इहदी वजह नाल अंदर पलीत हो चुके है, सारे मिलके आमीन आख्या जे। अल्लाह जिस्मानी भी रूहानी भी शिफावां अता फरमा। अल्लाह इस दिल दे अंदर तेरा डर और खौफ पैदा कर दे। आओ अल्लाह रब्बुल आलमीन दा कुरान एक और मुकाम है, सूरत दा नाम सूरतुल अहज़ाब है, आयत नंबर 70 है। अल्लाह फरमांदे ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा। अल्लाह फरमांदे ने, ईमान वालो अल्लाह कोलों डर जाओ, और जिदों भी गल करो खरी करो, सच्ची करो, सच्ची करो। पता चलिया कईयां दा कारोबार ही एवे, अदालतां विच झूठियां गवाहियां दे के चंद टगियां दी खातिर बंदा बेईमान हो जांदा है। फरमाया जिन्हें ऐ जुर्म कीता है ना, झूठियां गवाहियां दित्तियां, पता होने के बावजूद कल कयामत का दिन होएगा, अल्लाह की अदालत में आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस गुनाह की वजह नाल इस बंदे नू पाक नहीं करनगे, इस बंदे ते नजरे रहमत नहीं करनगे, और एदा टिकाना भी अल्लाह ने जहन्नम बना दिता है। जी कचहरियां भरिया जे जा करके वेखो, जेलां भरिया ने कई बेकसूर विच, पुछो की होया, फलां बंदे ने झूठी गवाही देती मैं पास। आज पता होए हक किधर है, हक लोगां दे डर तू अपने बयान बदल लेने आ। पैसियां दी लालच अंदर आके असी अपना इमाम दा सौदा कर बैने आ। ओए अल्लाह दे बंदेओ, सोचो असी चंद पैसे लैके दुनिया जहान दा सब तो बड़ा खजाना तकवा लुटा चुके। अल्लाह दा डर ही नहीं, ईमान जांदा रहा। आओ मेरे महबूब अली सलातो वसलाम ने इस आयत दे मिस्दाक अंदर जड़ी साडी तरबियत कीती है कि लोगो पता चल जाए हक है वे, ए बंदा सच्चा है, ए झूठा है। तुसी सच्चा माड़ा भी है उदे नाल खड़ा होना है, झूठे बंदे दे झूठ नूं रद्द करना है। आओ कुरान दा एक होर मुकाम है, सूरत दा नाम सूरतुल हशर है, आयत नंबर 18 है। अल्लाह फरमांदे ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल्तन्जुर नफ्सुम्मा कद्दमत लिगद वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। अल्लाह फरमांदे ने, ए ईमान वालो अल्लाह कोलों डर जाओ, एक दिन आन वाला है, उस दिन दियां तैयारियां कर लो,
समान इकट्ठा कर लो। लोगो अगर इस आयत नु समझो फिर हर काम विच इको ही फिक्र होएगी, यार मैं आखिरत वास्ते की जमा कीता है। बंदा परेशान होएगा। आओ इस आयत की तशरीह सही जामिया तिर्मिज़ी की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला इस हदीस दे रावी ने। ऐ हदीस में इब्तिदा दे अंदर भी पढ़िए, इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंता, फरमाया अल्लाह दे नबी ने फरमाया हर जगह हर वेले इंसान नु रब दा डर होना चाहिए, और जेड़ा डर गया कामयाब हो गया। दुनिया ते दो आंसू अख विचू निकलन, दो अखां अल्लाह नु बड़िया प्यारियां ने। एक अख केड़ी है? जेड़ा साड़ी आर्मी है, साड़ी फौज है, मुजाहिदीन ने बार्डरां ते निगरानियां कर दियां ने, ते रातां जागदे ने। उन्हां दी अख मेरे रब नूं बड़ी प्यारी है, तेनू फौज चंगी लगे या ना लगे। लोगो मेरा रब आंदा है, जेड़े आके सरहदां ते पहरा देंदे ने उन्हां दी अख मैनूं बड़ी प्यारी है। दूसरी ओ अख जेड़ी मेरे डर दी वजह तों आंसू बहा देंदी है। अल्लाह फरमांदे ने ए दो अखां मैनूं इतनियां प्यारियां ने, इन्हां अखां ते मैं जहन्नम दी अग नूं हराम कर दिता है। जहन्नम दी अग हराम जे हज़रत जी अल्लाह दे डर नाल कदी कदी आ ते सही तन्हाई दे अंदर नहीं लोड़ तेनू धज टैम उठ के मस्जिद च आम दी, किते घर मुसल्ला विछा नफली नमाज घर दे अंदर अफजल है, घर दे अंदर मुसल्ला विछा अपनी बीवी नूं उठा। आ असी रोजाना परेशान होने फुलां बंदे की वजह तो, फुलां गुरबत की वजह तो, फुलां बीमारी की वजह तो, औलाद का मसला आहा वाला उठ के रब दे सामने सही नीयत दे नाल दो दो अथरू सुटिए। मेरा यकीन है, मेरा ईमान है, बल्कि हर ईमान वाले दा ईमान है, जिस बंदे ने दर्द दिल नाल अपना टुकड़ा रब दे सामने रख के दो अथरू सुट दिते ने, अल्लाह दी कसम उठा के कहना फजर दी अजान बाद विच होएगी। अल्लाह ने फैसला कर दिता है, एदी बीमारी भी दूर है, एदी गुरबत भी दूर है, एदी परेशानी भी दूर है। आसमान वाले रब ने फजर दी अजान तो पहले पहले फैसला कर दिया। ओ गलती साड़ी है, असी लोकां दे सामने जा के रोने आ, लोक जलील भी करदे ने, फिर भांडदे ने पूरे पिंड दे अंदर फलां बंदा आया सी उहनूं ऐ जरूरत सी, मैं फिर उहदे नाल तामन कीता। लोक तेरे मुंह ते नहीं तेरे पिछे दसदे ने, दस हां किनिया नेमता मेरे रब दियां खाना है, कदी एक बारी मेरे रब ने तेरे ते गल कीती? अल्लाह आंदा 60 साल हो गए मेरिया नेमता खांदियां हंडांदियां, एक बारी भी मेरे दर ते सजदा नहीं कीता, आखरी लम्हे भी सजदा करेगा, मैं ताना नहीं दवांगा कि 60 साल बाद 70-80 बाद आया। अल्लाह आंदे ने अगर वाकई दर्दे दिल न रोएगा इल्ला मन ताबा व आमन व अमिला अमलन सालिया, अल्लाह फरमांदे ने 60 साल दे गुनाहां नूं नेकियां बना के जहन्नम तो आजाद करके जन्नत दा दाखला दे दिया। आ ते सही रब दे दर्द। अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला फरमांदे ने जेड़ा बंदा मुत्तकी ना अल्लाह दे कोलों भी डरदा है ते अल्लाह दे अजाब तो भी डरदा है। अल्लाह कोलों डरदा क्योंकि मैं केड़ा मुंह लैके केड़ा नामा माल लैके जावांगा, अजाब तो डरदा है कि अल्लाह ने मैनू सारी जिंदगी खवाया पहनाया है ते हुण मैं ऐ अजाब दे अंदर मुबतला हो गया, इहदे तो बड़ी दुनिया कायनात दी रुसवाई कोई जिल्लत ही कोई। यार कैसियां जिंदगियां कट गए हजरत अबू बकर सिद्दीक कह दियो रजी अल्लाह आखरी वेले हजरत अम्मा आयशा करीब बैठिया ने बाबा जी तुहाडे वास्ते कफन ही कोई नहीं,
को पैसे दो कफन तैयार करिए, खलीफा रहे हो हुक्मरानी कीती है। अबू बकर आमदे ने ऐ आयशा ऐ अल्फाज किते कयामत दी दीवारां तक लोगां तक पहुंच जान ते बंदे दा ईमान बदल जा। फरमाया नवियां चादरां दी लोड़ जिंदा नूं हुंदी है, मुर्दे नूं नहीं हुंदी। जिंदा बंदे ठंड नाल मर गए, कब्रां ते नवियां चादरां चली जांदे। ऐ ईमान दा लैदा, इहनूं अकल तस्लीम ही नहीं करदी, दीन ते फिर दीन रहे। फरमाया जिहड़ा मेरा पुराना सूट है ना उहदे अंदर ही कफना दे। और रोंदे रोए अम्मा जी फरमांदे अल्लाह दे नबी ने तुहानूं जन्नत दी बशारत दित्ती है, क्यों रो रहे हो? तकवे तो इलावा मैनूं लभिया ही कुछ, कोई दुनिया की लालच नहीं, इको ही फिक्र सी कि अल्लाह दा डर। जन्नत की बशारत मिलन के बावजूद अथरू क्यों ने? आयशा तेनू नहीं पता कल कयामत होनी है, मेरे रब ने मेरे सामा दे बारे पूछ लिया, मेरे को जवाब। हज़रत जी सानू जन्नत की बशारत भी कोई नहीं, अमल भी पल्ले कोई नहीं, असी गुनाह करके किटे सुकून नाल रात नू मिठी नींद सो जाने। कदी सोचिया तनाई दे अंदर बिस्तर ते लम्मे पै के आसमान वल निगाहां उठा के अज सारे दिन सिर्फ एक दिन दा मुआसबा करिए, अज सारे दिन मैं रब दियां मनियां किनियां ने ते रब दे हुक्मां दियां हुक्म अदुलियां किनियां। जेड़ा रात नूं मुआसबा करके नहीं ना सौंदा बंदा मुत्तकी नहीं जे। रात नूं माफी मंग के सौण वाले बंदे दे बारे मेरे नबी ने जन्नत दी बशारत दित्ती है। इस अमल दी वजह तों उस सहाबे नूं जन्नत दी बशारत मिली सी कि रात नूं सिर्फ मैं मुआसबा करके सो। ते जे गल करां हजरत उमर फारूक दी रजी अल्लाह तआला, नमाज पढ़े ने हाथ बन्ने ने इत्थे पहुंचे, इन्ना अज़ाब रब्बी का लवा के रोना शुरू कर दिता। रोंदे रोंदे बेहोश हो गए, खशी पत्तारी हो गई, मुसल्ले ते गिर गए। किसी और सियाबी ने नमाज पढ़ाई, फिर लोगों ने खड़ा किया, होश अंदर आए। उमर की गल है, उमर रोंदिया रोंदिया आंदे ने, यारो इस आयत ने तड़पा के रख दिता है, कल कयामत दा दिन होना है, अल्लाह दा अजाब बड़ा सख्त है, ये अजाब वाके आन वाला है। यारो जिन्हों जन्नत की बशारत मिली उदी नमाज इंजदी है, तेरिया मेरिया नमाजा उन्हां दे अंदर सोचा किधर चलिया गईयां। या अय्यू अल्लादीना आमनु तकुल्ला, लोगो तकवा इख्तियार कर लो। अल्लाह ने बार बार कहा है तकवा इख्तियार करो, अल्लाह दे सामने खड़े होन तो डर जाओ, अपने नाम अमाल वल सुबह भी शाम भी झाती मारिया करो कि यार केड़े काम कर रहे हैं, पता नहीं केड़े वेले बुलावा आ जाना। ते ए ते बाप सी ना बेटा हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर, तहज्जुद दा वेला हाथ बन्ने ने नफल पढ़ रहे ने मस्जिद दे अंदर, तीवें सिपारे सूरे मुतफ़िफ़ीन दी आयत पढ़ी ना जिस वक्त, यौमा यकूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन, लोगो तड़पे हिचकियां दी आवाज बुलंद हुई, बेहोश हो के जमीन ते गिर गए ने। नबी दे असहाब आए ने, यार बेली आए ने, उठाया ऐ अब्दुल्ला की गल है? फरमाया इस आयत ने मैनू हिला के रख दिता है, रुला के रख दिता है, परेशान करके रख दिता है। जे मैं गल करा सय्यदा अम्मा आयशा दी, जिदी शान विच रब ने कुरान नाजल कीता है, जिदी पकीजगी दे ऐलान अरश वाला रब करता है, ते रात मेरे नबी घर आए, अम्मा जी आयशा रोई जा रही ने, आयशा खैर ते है वे, अज क्यों रो रही है? अम्मा जी फरमांदियां ने जिक्रुन्नास,
जिक्रुन्नार मैनू जहन्नम दियां याद ने रुला दिता है, मैनू कुरान दियां आयतां रुला रही ने, यौमा यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मी व अबी बनी। मेरे नबी ने देखा आयशा नु रोंदियां, मेरे पैगंबर भी रो पे। आप फरमांदे ने आयशा केड़े वेले याद करा दिते के लोग ते पैगंबर रोए, तेरिया मेरिया फिकरां किधर लग गईयां। यार खुदारा इस तालबे इलम दा अज दा सबक नोट करके लै जा। जिन्हियां फिकरां दुनिया बनाम दियां ही किते अदियां फिकरां ही आखरत ते लग जान, दुनिया दिलों ही निकल जाएगी। फिर दिल दे अंदर तकवा आएगा, अल्लाह दा डर आएगा। छड़ दियो सारियां जिद्दां, अल्लाह दी कसम छड़ दे इना। रिश्तेदार नाराज ही अज जाके माफी मंगला, भावे कसूर उन्हां दा है, जाके माफी मंगला। ते एक आयत जाके पढ़ी के मैं माफी ता मंगन आया के आ अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्ला। आज मैं आयत सुन के आया जिदे अंदर अल्लाह दा डर है, अल्लाह दा खौफ है, जिदे अंदर तकवा है। वल तंजुर नफसु मा कद्दमत लिगद, ओदियां फिकरां सिर्फ एक होई ने के मैं आखरत वाले दिन रब दे सामने खड़ा होना। शैतानी हत कंडे फुला ने मैनू ए गल की, उन्हें ए मेने मारे। ओ छड़ दियो नफरत अल्लाह दे बंदियो, छड़ दियो नमाजा जाया हो डियां, जे दुआ दी कबूलियत खत्म हो गई है। एदी सारी बुनियाद है, दिल हसद नाल भरिया है, कीने नाल भरिया है, बुगज नाल भरिया है, नफरत नाल भरिया है। रिश्तेदारियां तोड़ चुके हैं, ताल्लुक तोड़ चुके हैं, यारी दोस्तियां तोड़ चुके हैं, सियासी जंग का शिकार बन चुके हैं। जरा शैतान दे सिकंजे अंदर आके असी जनाब सारे ताल्लुक नू बखेर के रख दिता है। अल्लाह दी कसम दिल पाक कर, एदे अंदर अगर मिले तो सिर्फ तकवा मिले, अल्लाह दा डर मिले, अल्लाह दा खौफ मिले। जिदा हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अल मारूफ रिवायत, दस्तरखान विछे सहरा दे अंदर जंगल दे अंदर वेखे एक चुराह फिर रहा, चरवाहा बकरियां चरा रहे हैं, गर्मी दी शिद्दत, आजा खाना खा ला, अंदर मेरा रोजा है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने तकवे दा इम्तिहान लिया, तकवे दा फरमाया किनिया बकरियां ही, एक बकरी मैनू दे दे, इनू जिबा करिए, तू भी खाई मैं भी खावांगा। अंदर नहीं नहीं मैं ते गुलाम हां, बकरियां मालक दियां ने। फरमाया मालक केड़ा वेखदा, उन्हां दे अल्फाज की सन, ऐनुल्ला मालक असल रब जे, ते ऐसी जगह कोई नहीं, ऐसा वेला कोई नहीं जिदो मेरा रब ना वेखदा होए। रब वेंदा ही जिदो बंद कमरे चु तनहाई दे अंदर तेरे हाथ विच मोबाइल हुंदा है। अल्लाह दी कसम उदो मां प्यो नहीं वेंदे, भैणा भरा नहीं वेंदे, यार बेली जिहड़ी तेरी इज्जत करदे ने नहीं वेंदे, उदो मेरे नमाजी नहीं वेंदे, उदो कारी साहब नहीं वेंदे, इमाम मस्जिद नहीं वेंदा। उदो जे वेंदा ही अल्लाह दी कसम है मेरा रब वेंदा है। ऐ किरामन कातिबीन, ऐ वीडियो जेड़ा तू वेखना है एदी वीडियो बना रहे ने। कयामत वाले दिन अल्लाह दी कसम है हुण एक बंदा इत्थों उठ के मैनू गल करे, मैं की कहांगा यार इन्ने बंदियां विचों मैनू जलील कर दिता ही। यार सोच कयामत दा दिन होएगा, सारे रिश्तेदार होणगे, सारे ताल्लुक वाले होणगे, सब तों वड्डी गल मेरे सोने नबी वी होणगे उन्हां दे सामने। अगर मेरी वीडियो चल गई मेरे पल्ले की रवेगा, मेरे नबी की सोचणगे। मैं इहदे वास्ते रातां नूं उठ उठ के दुआवां कीतियां ने,
ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਂਸੂ ਬਹਾਏ, ਅੱਜ ਕਿੰਜ ਦਾ ਅਮਾਲਨਾਮਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਲੋਗੋ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਦੌਲਤ, ਯਾ ਅਯੂ ਹੱਲਾ ਆਮਨ ਤਕੁੱਲਾ, ਤਕਵਾ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਦੌਲਤ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਰਵਾਹਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆਪਣੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਰੋਂਦਿਆਂ ਰੋਂਦਿਆਂ ਚੀਖਾਂ ਹੀ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ। ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਘਰ ਵਾਲੇ ਭੱਜੇ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਖੈਰ ਤੇ ਹੈ ਵੇ, ਤੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਤੇ ਸਹੀ ਏ, ਜਿਸਮ ਤੇ ਦਰਦ ਏ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਮਦੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਿਹਤ ਦਿੱਤੀ ਏ, ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਚ ਦਰਦ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਰੋਇਆ, ਕਿਉਂ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ? ਅਬਦੁੱਲਾ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਗਈ ਏ? ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਮਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਰੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੇ ਦੱਸਣਾ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਮਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਐਤਾਂ ਰੁਲਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਯਉਮਾ ਯਕੂਮੁ ਨਾਸੁ ਲਿਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਾ ਹੋਏਗਾ। ਅਬਦੁੱਲਾ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲਾਰ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ, ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਹਿਸਾਬ ਲੈ ਲਿਆ, ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਵੀ ਖੜੇ ਹੋਣਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਡੀ ਸੁਬਹ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਇਤਨਾ ਨਬੀ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰਦੇ, ਨਬੀ ਦੇ ਵਜ਼ੂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਿਰਮ ਦਿੰਦੇ। ਜਿਸ ਨਬੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਨਰਮੋ ਨਾਜ਼ਕ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਲਹੂ ਲਹਾਨ ਕਰਵਾਇਆ, ਉਹ ਪੈਗੰਬਰ ਕੀ ਸੋਚੇਗਾ? ਅਬਦੁੱਲਾ, ਕੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ? ਮੇਰੀਆਂ ਤਰਬੀਅਤਾਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦਾ ਆ ਸਿਲਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ? ਇਹ ਗੱਲ ਸੋਚਣਾ ਵਾ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਵਸੋਂ ਬਾਹਰ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਦੁੱਲਾ ਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣੀ, ਸਾਰੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਹ ਫਿਕਰਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ? ਵੇਖੋ ਨਾ, ਨੇਕੀ ਵੇਖ ਕੇ ਨੇਕੀ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਗੁਨਾਹ ਵੇਖ ਕੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੁਤਕੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਛੋਟੇ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਗੁਨਾਹ ਤੋਂ ਵੀ ਬਚਦਾ, ਉਹ ਗੁਨਾਹ ਨੂੰ ਗੁਨਾਹ ਮੰਨਦਾ, ਗੁਨਾਹ ਸਮਝ ਕੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਖੁਤਬੇ ਦਾ ਨਿਚੋੜ ਸੁਣ ਲਓ, ਨਿਚੋੜ। ਜੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਤਕਵਾ ਕਿੰਨਾ, ਤੈਨੂੰ ਗੁਨਾਹ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਹੋਵੇ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਹਮਸਾਇਆ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇ, ਤੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਏ, ਤੇਰਾ ਜਵਾਨ ਬੇਟਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ੀ ਹੋਏ, ਤੇਰੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਅਲਾਮਤ ਹੋਣ, ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਆਨੇ, ਪੁੱਤਰਾ ਅੱਜ ਦਿਹਾੜੀ ਨਹੀਂ ਕਮਾ ਕੇ ਲਿਆਇਆ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ। ਕਦੀ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਰ, ਪੁੱਤਰਾ ਅਗਰ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ ਏ? ਅਗਰ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇਗਾ, ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇਗਾ, ਇਸ ਬਾਪ ਦੇ ਕਲੇਜੇ ਤੇ ਆਰੀਆਂ ਚੱਲਣਗੀਆਂ। ਤਰਬੀਅਤ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਵੀ, ਆਪਣੀ ਆਲ ਔਲਾਦ ਨੂੰ। ਯਾ ਅਯੂ ਹੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਕੂ ਅਨਫੁਸਕੁਮ ਵਾਹਲੀਕੁਮ ਨਾਰਾ ਵਕੂਦੁਹਾ ਨਾਸੁ ਵਲ ਹਿਜਾਰਾ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ, ਜੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਅਹਿਲੋ ਯਾਲ ਨੂੰ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਅੱਗ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣਾ ਜੇ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਖਪਾ, ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਖਪਾ, ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਥਕਾ ਦੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਆਲ ਔਲਾਦ, ਮੈਂ ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਜੰਨਤ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਲੈ ਲਈਏ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਏ। ਲੋਗੋ, ਭਾਵੇਂ ਅੱਜ ਗਲੇ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅੱਜ ਦਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਪੱਲੇ ਬੰਨਿਆ ਜੇ, ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਤ ਨੂੰ ਰੱਖੀ, ਯਾ ਅਯੂ ਹੱਲਦੀਨਾ ਆਮਨੁ ਤਕੁੱਲਾ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਡਰ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਅਗਰ ਡਰ ਹੈ, ਫਿਰ ਗੁਨਾਹ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦੇਗਾ, ਨੇਕੀ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਕਰੇਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਹ ਬਾਕੀ ਨੇ, ਗੁਨਾਹ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਨੇਕੀ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਅਮਲੇ ਸਾਲੇ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਖੈਰ ਫਰਮਾਏ। ਅਕੂਲ ਕੌਲੀ ਹਾਜ਼ਾ, ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾਹ ਲੀ ਵਲਕੁਮ ਵਲਿਸਾਇਲ ਮੁਮਿਨੀਨ।